हेलो दोस्तों, आप सभी को देहाती किचन में स्वागत है। और अब होली का सीज़न चल रहा है, इसलिए हम लोग तरफ कढ़ी और चावल खाया जाता है। तो देखिए, हम यहाँ पे कढ़ी बनाए हैं, बेसन का कढ़ी है और चावल, आलू का भुजिए। और देखिए यहाँ पे पकौड़ी छाने हैं। देखिए, इसी पकौड़ी का कढ़ी भी लगा दिए हैं। आप लोगों को देखने में कैसा लग रहा है ये रेसिपी, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए।